हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। इसका नाम है सीएनसी ज्ञान। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हम इसमें बात करेंगे सीएनसी के बारे में। तो आज का हमारा जो टॉपिक है जिसके ऊपर हम बात करने वाले हैं कि सीएनसी होती क्या है। तो एक्चुअली में जो सीएनसी होती है उसको हम सीएनसी का जो फुल फॉर्म है उसको बोलते हैं कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल। ये एक ऐसी मशीन है जिसमें हम कंप्यूटर में एक प्रोग्राम बनाते हैं, जिसके बाद ये ऑटोमेटिक ड्राइव करती है। ऑटोमेटिक हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो हमें चाहिए वैसा कंपोनेंट हमें बना के देती है। तो सीएनसी में दोस्तों होता क्या है कि सेंटर टू सेंटर जॉब को होल्ड किया जाता है। मान लीजिए ये हमारा चक है और ये हमारा रोलिंग सेंटर, इनके बीच में हम पीस को माउंट करते हैं। अब जैसे मान लीजिए हमारे पास इसका जो डाया है वो दिया हुआ है 4 mm, लेकिन हमारी रिक्वायरमेंट कितनी है 2 mm की। तो हमें करना क्या है, इसमें से 2 mm को लेस करना है। हम प्रोग्राम जैसे हमारा डिज़ाइन होता है 2 mm लेस का, पीस को लगाएंगे और 1 mm इधर से और 1 mm इधर से रिमूव करेंगे इसको आरपीएम देने के बाद। आरपीएम हम डिसाइड करेंगे कि हमने टूल को कैसे माउंट किया है। हमारा जो कटिंग टूल है वो लेफ्ट हैंड है या राइट हैंड है, उसके हिसाब से हम क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन देंगे। आरपीएम देना डिपेंड करता है पीस की लेंथ के ऊपर और पीस की थिकनेस के ऊपर। लेंथ और थिकनेस के ऊपर हम आरपीएम देते हैं, जैसे कि 1800, 1600, 1200, 1500 कुछ भी दे सकते हैं आरपीएम। उसके बाद जो कटर टूल है, हम कटर टूल को वर्किंग रिवॉल्विंग पीस के पास में लेके आते हैं और वहाँ से कट लेकर उसको एक्स्ट्रा मटेरियल को रिमूव कर देते हैं। अब जैसे कि सीएनसी में मटेरियल को रिमूव करने के साथ साथ और भी बहुत से प्रिंसिपल किए जाते हैं, जैसे कि ड्रिलिंग, बोरिंग, मिलिंग, कटिंग एक्सेट्रा। इन सब ऑपरेशंस को हम अपने नेक्स्ट वीडियो में 1 by 1 स्टेप बाय स्टेप जानेंगे, हम आपको बताएंगे।